बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है गाइस? ठीक हो? मुल्तान शहर दरिया चनाब जनूबी हिस्से दे विच आधा किलोमीटर दे फासले ते बंद दी लीकेज दी वजह नाल बंद टुट गया, जिहदी वजह नाल पानी बस्ती गागड़ा, नसीर वाला चौक ते बस्ती चा सिपाही वाला दे विच पानी दाखिल थी गया। मुल्तान दे विच दरिया चनाब पानी इंतहाई खतरनाक हद नाल रिकॉर्ड किया गया। पाक फौज ते ज़िला इंतजामिया की मुतहरिक कोशिश के नाल आवाम को दरिया चनाब के नज़दीक आवन की इजाज़त न दी गई। सैलाबी रेले की वजह नाल मुजफ्फरगढ़ पानी का बहाव मुस्तहकम और पानी की सतह मज़ीद इजाफा रिकॉर्ड किया गया। दरिया चनाब दे विच उतले दर्जे का सैलाब डिठा गया। अज दिन दे विच दरिया चनाब का पानी की सतह मुसलसल इजाफा डिठा गया। सारी वीडियो अच्छी लगी लाइक करो, शेयर करो।